अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुह। ये पंजाबी बीटल नस्ल है, 2 दांत लगा रहा है और 38 हाइट है। ये अजमेरा कलर है और टॉप क्वालिटी है, ऐसा नहीं है कि टॉप क्वालिटी में नहीं हो, नंबर 1 क्वालिटी में है। और वाइट आँख में अंडू बकरा है और तकरीबन 60-65 किलो का वज़न है। वाइट आँख अंडू है। और जिस भाई को लेना हो तो व्हाट्सअप कर सकता है। मेरा व्हाट्सअप नंबर है 9680979941। और जिस भाई को भी टोकन पे काम करवाना हो तो भी मिलेगा माल, और टॉप क्वालिटी में। जिस भाई को ब्लैक एंड वाइट, रेड वाइट और ब्लैक कलर और ऑल इंडिया ट्रांसपोर्ट मिलेगा। केरला, अहमदाबाद, ऑल इंडिया मानो ऑल इंडिया में ट्रांसपोर्ट मिलेगा। कोई भी कलर में चाहिए माल तो ऑनलाइन माल मिल जाएगा।